वो हाथ नीचे। सर कैसा लग रहा है अभी? It was quite relaxing. बहुत अच्छा लगा। मिस्टर हरीश, ये कितने दौर में करा लेना चाहिए? आप वीकली करवा सकते हैं। जो लोग वर्कआउट कर रहे हैं, जिम जा रहे हैं, उन सब के लिए बहुत जरूरी चीज। कैसा फील हो रहा है भाई? चुप, बिल्कुल चुप। हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोलने? अभी मुझे रिलैक्स होने दे। फीलिंग्स के लिए तू नोट ले लेना मुझसे यार। बना के भाई आई एम शिवरिंग यार। इट्स क्वाइट गुड। इसमें भी वो कटके निकले क्या? नहीं, बट रिलीफ था इसमें। यार ये अमेजिंग थेरेपी है। हाँ मानो। ये थेरेपी का क्या नाम है वैसे? बहुत लंबा टाइम यार मसाज पार्लर में खराब किया है। किस तरह कन्वर्ट किया? इस थेरेपी को एक्चुअली क्या कहते हैं सर? ये कायरोप्रैक्टिक थेरेपी मींस बॉडी एडजस्टमेंट कह सकते हैं इसको। नीचे वाला पैर सीधा करिए। आप ठीक है? बॉडी कांप रही है अभी। हाँ, थोड़ा मेरे लिए फर्स्ट पूरा लाइफ आज तक जो भी देखा वीडियो में देखा। ओके। यूज योर बॉडी। यही हो ना भाई? हाँ? अरे हाँ ये तो इसको ग्रिप करो। राइट ना लूज योर बॉडी। क्या फील कर रहे हो भाई साहब? बहुत अच्छा लगा। आप बोल तो रहे हो पर हमको थोड़ी घबराहट हो रही है आपको देख के। ठीक कहा है, ठीक कहा है, ठीक है। अरे नहीं मुझे सच में अच्छा लग रहा है। जेन्युइनली बहुत अच्छा लग रहा है। अरे यार रोज लोअर बैक में बहुत आज मेरे को लिटरली बहुत रिलैक्स महसूस। दोनों हाथ मेरे हाथों पे रखे। दोनों हाथ इंटरलॉक करो आपके आपस में। ऊपर देखो ना बॉस, ऊपर देखो। ये अंदर इतना भरा हुआ है ना जो आज निकल रहा है भाई। दर्द के कसम से है। मुझको तो मेरे कल रात को नींद आना यार बंद हो गई थी कसम। मेरे को रात को फील होने लग गया कि मेरे को एक फिजियोथेरेपिस्ट की जरूरत है जेन्युइनली। तो हर्ट क्यों हो रही है तू? अरे हर्ट नहीं भाई मेरा वो दर्द निकल रहा है तो उससे मुझे आराम भी हो रहा है। लेकिन एक बार तो चिल्लाऊंगा कुछ तो हो गया यार। अरे रिलैक्स हूँ भाई लेकिन ये एकदम सब कुछ नया है मेरे लिए यार। कंट्रोल कंट्रोल। अरे यार बहुत हल्का महसूस हो रहा है यार। वो ज़्यादा हल्का हो रहा है नहीं? दो सिक्का दो जेब में डाल। मस्त प्लान है। क्या कहना चाहोगे सर? मैं यही कहना चाहूँगा अपने जीवन में नशे पत्ते कम करो ये काम शुरू करो। वाह क्या सीन है। बहुत रिलैक्सिंग है कसम से यार। मेरे को इतना मजा कभी नहीं आया। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। मैंने इतनी मसाज करी है हर तरीके की। स्टोन मसाज, फ्लेक्सिबल मसाज, क्रीम मसाज, ये वो। मेरा पैसा वर्दी लग रहा है एकदम। मजा है लिटरली। और मैं आपके कईयों को लेकर आने वाला हूँ ये बात है। मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। थैंक यू वेरी मच।